Ladies and gentlemen, good day and welcome to Dharmaj Crop Guards Limited Q2 and H1 FY24 earnings conference call. As a reminder, all participant lines will be in the listen-only mode, and there will be an opportunity for you to ask questions after the presentation concludes. Should you need assistance during this conference call, please signal an operator by pressing star then zero on your touch-tone phone. Please note that this conference is being recorded. I now hand the conference over to Mr. Sanyam Pokharna from TIL Advisors Private Limited. Thank you, and over to you, Mr. Pokharna. Thank you, Neera. Welcome, everyone, and thanks for joining this Q2 and H1 FY24 earnings conference call of Dharmaj Crop Guards Limited. The investor updates have already been uploaded on the stock exchange, company website, and emailed to you. In case you do not have a copy of the same, please feel free to reach out to us. To take us through the result discussion, we have with us from the management team, Mr. Ramesh Talabhia, Chairman and Managing Director, Mr. Jaman Talabhia, Full-Time Director, Mr. Vishal Dumadia, Chief Executive Officer, and Mr. Vinay Joshi, Chief Financial Officer. We will start with the opening remarks on the financial performance of the quarter and the strategic updates, followed by the Q&A session. I would like to remind you all that everything said in this call that represents any outlook for the future that can be construed as a forward-looking statement must be viewed in conjunction with the risk and uncertainties that we face. These risks and uncertainties have been mentioned in our prospectus. With that said, I would now like to hand over the call to Mr. Ramesh Talabhia. Over to you, sir. Yeah. Good afternoon and welcome to the Q2 and H1 FY24 earnings conference call of Dharmaj Crop Guards Limited. We appreciate your presence on this call and look forward to discussing our company's performance for the period under review. I will start with the quarterly performance. Q2 highlights. As you can see, Dharmaj continues with its healthy financial performance in the challenging industry environment. This quarter, we reported top-line growth of 14% year-on-year, reaching revenue from operations of rupees 2,527 million. This has been primarily driven by volumetric growth. As the realization trend for the agrochemical industry in quarter two has been stabilizing and not much volatility was recorded in product pricing this quarter as compared to the last few quarters. Growth has been witnessed in all three verticals we operated in. While branded business saw modest growth of 5% this quarter, it was primarily due to the monsoon deficit in August, and this affected our momentum in the western market like Rajasthan and Gujarat. However, growth from our newly entered state has been promising, and we are witnessing a good first season in this market. We will continue to build on this performance. Institutional business has remained robust even this quarter. We witnessed a 14% growth this quarter in the domestic institutional vertical. Export institutional performance has also been encouraging, especially given the current export market environment for the industry. In quarter two, particularly, we saw some orders being piled over from quarter one. However, even if we evaluate H1 FY24, the company has reported a growth of 5% year-on-year in the export. Margins have remained healthy in quarter two as well. We have witnessed year-on-year improvement in EBITDA margin, and maintained a trend we witnessed the last quarter. It is important to note that these margins are despite two reasons. Quarter one had higher sales contributions from brand business, and second, we saw slightly more aggression in pricing for the newly entered state where we are establishing our foothold this year. Our Sahika project update, new coming to Sahika project update, as you can see from our investor presentations, the project is almost ready, and commissioning of the plant is just around the corner. We expect to commission the plant by end of this month. So December onwards, we will start trial production at the site. This project has been completed as per our originally communicated timeline. Despite all sort of on-ground challenges, all thanks to our team who has really worked hard on this project. And another update,
on the Saykha project is that we will witness some increase in capex as opposed to the originally estimated 200 crore. There were two elements on this. First, we witnessed some cost escalations in material, labor, and some equipment costs. Second, we have installed some additional plant and equipment in the technical block. This is keeping in mind higher product mix flexibility. Although this will not lead to increase in tonnage capacity, it will enhance our ability to move beyond synthetic pyrethroid in future. Third, lastly, although this is a smaller cost, we shifted our boiler plant to an adjacent site. We acquired this site recently and decided to shift the boiler from a safety and risk management perspective. Our outlook for the rest of the year remains optimistic. We will continue to perform as we have done in H1 so far. The commissioning of the Saykha project and our entry into active ingredients will strengthen our ability business model and positioning in the industry. I would now like to open the floor for questions. With this opening remarks concluded, thank you very much. We will now begin the question and answer session. Thank you very much. We will now begin the question and answer session. Anyone who wishes to ask a question may press star and one on their touchtone telephone. If you wish to remove yourself from the question queue, you may press star and two. Participants are requested to use handsets while asking a question. Ladies and gentlemen, aap apne sawal hindi mein bhi pooch sakte hain. Kripya karke star aur ek dabaiye. The first question is from the line of Marshall, individual investor. Please go ahead. Yeah, good morning. And just like my first question regarding on this Saykha plant, you said that the capacity is going to increase. So how much amount the capacity is going to increase, number one? And number two, once this plant is operational, how much time will it be required to stabilize to have this regular production? And then what will be the revenue increase from this plant, you can say, on the like during the FY, the many part of FY24, and what will be EBITDA margin considering that 60-70% of this product will be our backward integration. So we believe that this will really give a boost to the EBITDA margin, because currently if you are buying those 60-70% from market, so that much of, you know, this like you can say, this contribution we will retain within ourselves. Okay, thank you for your question. See, the CapEx, the second plant which is in progress, so we are expecting that plant will stabilize by Q3 end, and from Q4 of the current year we'll have some commercial production, and for this current year we are expecting not more than 10% utilization, and this will be stabilized from year FY25 onwards, and we can reach an optimum level by FY26. Now, coming to the margins, expectations of margins, once this plant will be at optimum utilization, then we are expecting EBITDA margin enhancement by 3 to 4%, but initially it will be around 1 to 2% in first year. And then how much is CapEx going to increase? Everybody, you only mentioned that like it's actually 200 crore, but like nobody's mentioned that what is the amount like that CapEx is going to increase at this cost of installation. Yes. Our chairman mentioned already that because of escalation in the cost of the material, cement, labor costs, there was some escalation and certain machineries we added. So we are expecting this will be around 220 crore and near about that. Some certain machines, advanced machinery we added here. So that is going to increase the overall cost of project. So Mr. By having those machines, will it increase the productivity or will it reduce the cost of the plant operation? It is not going to increase the capacity. It is more on the efficiency side. So whatever machineries we are using here, they are going to increase the efficiency and also going to help us in the environment maintenance because certain machines of advanced technology, and earlier what we projected were of conventional models, but now we are in last 2 years what we identified that we should go for some advanced machinery. So it is going to increase the efficiency of the plant, but of course not the capacity.
That's good. And sir, like you mentioned that like during this Q2, certain orders from Q1 were spilled over. So what is the amount of that one, and how much we can see that like a normal secular turnover for the Q2, and whether this Q2 turnover will be sustained in the Q3, Q4, or is it mainly because of the season of the Q2 that like this this our turnover is higher as compared to Q1? Because Q1 is for only 162 crore, and now it is 253 crore. See, normally export turnover are on the same range quarter on quarter, but this Q1, that whatever orders we have in export in Q1, because of availability of vessels, we could not export, so that spill over to the Q2. Otherwise, normally it remains the same range. What is the amount for that one approximately? Around 5 to 7 crore around the amount like this. Thank you. Marshall, sorry to interrupt you. I'll request to come back in the question queue for a follow-up question. The next question is from the line of Ayush Mittal from Mittal Analytics. Please go ahead. Good morning, sir. Good morning. First of all, congratulations on good performance. And I'm a bit new to the company, so sir, I might have some repetitive question. This is, first of all, it's very good to see जो हमारी performance आ रही है. It's challenging time है इस industry में, काफी challenging time चल रहा है यहाँ पे. Best of the players have not been able to deliver. तो थोड़ा सा अगर आप overview देंगे कि industry का आपका thought क्या है, कि इस समय क्यों इतना challenging time चल रहा है, और आज का situation क्या है, और हम क्या थोड़ा सा differently कर रहे हैं जिसकी वजह से हम इस environment में भी grow कर पाए, थोड़ा सा सर अपने thoughts इस पे दें. हम क्या डोमेस्टिकली हमने क्या प्रोडक्ट पोर्टफोलियो पे वर्क किया या क्या चेंजेस किए. तो दिस इज माय फर्स्ट की क्वेश्चन. सेकंड इज वी आर आल्सो सीइंग अ वेरी वेरी शार्प जंप इन योर रिसीवेबल्स, एंड ये थोड़ा हम लोग देखते थे कि हमारी वर्किंग कैपिटल पे बहुत स्ट्रांग कंट्रोल होता था. तो व्हाट इज द रीजन फॉर दिस शार्प जंप? सो दिस इज माय फर्स्ट क्वेश्चन, एंड देन आई कम बैक अगेन. ये जो इंडस्ट्री है उससे हमारा जो डिफरेंस मॉडल है ऐसा है कि हम इन्वेंट्री प्रॉपर वे में मैनेज करते हैं. जो टाइम टू टाइम रिक्वायरमेंट होता है उसी हिसाब से हम परचेज करते हैं. हमारा जनरली जो प्रोक्योरमेंट सिस्टम ऐसा है कि सबसे जो सस्ता चीज है वो पहले परचेज करते हैं, और लास्ट जो सबसे कॉस्टली चीज होता है टेक्निकल इंग्रेडिएंट, तो वो लास्ट में से परचेज किया, तुरंत उसको प्रोसेस करके हम उसको पैक करके सेल आउट करते हैं. तो इन्वेंट्री विद इन टाइम हम मैनेज करते हैं. तो ये हमारा सबसे डिफरेंस मॉडल रहा है, और मार्केट में भी हम जो B2B हमारा सेगमेंट है उसको हम एक्सपांशन करते जा रहे हैं ऑल ओवर पैन इंडिया में. जो छोटे छोटे फॉर्मुलेटर है, छोटे छोटे कस्टमर है, उसको भी अप्रोच करके उसको हम सर्विस दे रहे हैं ऑल ओवर इंडिया लेवल, जो आज तक मेनली कोई बड़ा कंपनी नहीं दे पा रहा है. तो वो हमारा मेन पॉइंट रहा है कि जो बिजनेस भी हमारा ग्रो हुआ है, और जो इन्वेंट्री है वो भी हम मैनेज करते हैं, तो ऑटोमेटिकली हमारा जो ऑपरेटिंग फाइनेंस है, मतलब जो वर्किंग कैपिटल है, वो हम मैनेज कर सकते हैं प्रॉपर वे. ओके. और जो हमने सेल्स का जो पॉलिसी रखा है, जैसे हमारा NCR है, नेट कैश रेट वाला, तो हम कैश में ज्यादा बिजनेस ऑपरेट करते हैं जनरली ब्रांड में, और B2B में हम 90 to 120 डेज वाला जो कस्टमर है जो डिसिप्लिन में काम करता है, उसी कस्टमर को हम सर्विस देते हैं. ओके. कोई हमने प्रोडक्ट्स का कितना एक्सपेंशन या क्या उसमें हमने चेंजेस किए कि जिसकी वजह से हमारी ये ग्रोथ आई? और सेकेंड की जो स्मॉल फॉर्मुलेटर्स की हम बात कर रहे थे, स्मॉल B2B कस्टमर, तो सर गिवन द साइज ऑफ अवर कंपनी, जो हम 5 years स्केल पे आ गए, क्या दिस स्ट्रैटेजी विल हेल्प अस कंटिन्यू द ग्रोथ जो आप एम कर रहे हैं ऑफ हाई ग्रोथ ऑफ 25-30% जो आपका एक एम रहता है, क्या वो ग्रोथ आगे हम कंटिन्यू कर पाएंगे बेस ऑन दिस मॉडल? इसमें दो कैटेगरीज है, जैसे B2B है ना, उसमें एक बी लेवल के कस्टमर है जो छोटे छोटे फॉर्मूले, और बड़ा है कॉर्पोरेट लेवल का, हम दोनों जगह पे हमारी एंट्री है. तो अभी तक ये जो छोटे छोटे कस्टमर थे उसी को हम ज्यादा सर्व नहीं दे पाते थे, लेकिन हमने दिस ईयर से उसको फोकस करना स्टार्ट किया, थोड़ा एम्प्लॉयज बढ़ाया, तो वहां से भी अपने को ग्रोथ अच्छा मिल रहा है. और जो कॉर्पोरेट लेवल का हमने लास्ट ईयर से एक्टिविटी स्टार्ट किया था, उसकी क्वालिटी का इम्प्रूवमेंट, QC डिपार्टमेंट के साथ लिंक है, तो इस साल से अपने को रिजल्ट मिलना स्टार्ट हुआ. जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, रैली से एक बार बिजनेस स्टार्ट किया, कोरोमंडल से बिजनेस स्टार्ट किया, तो ये कई मॉडल्स है कि जिसकी वजह से अपने को B2B में ज्यादा ग्रोथ दिख रहा है, और वो आगे भी नेक्स्ट ईयर भी आने वाले समय में भी कंटिन्यूस रहेगा, उसमें ग्रोथ भी मिलता रहेगा. और सेकेंडली अपना जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स वाला आएगा,
तो इसकी वजह से अपना जो प्रोडक्ट रेंज है वो बढ़ जाएगा। और हम नया प्रोडक्ट भी ऐड किया है, तो ये नया प्रोडक्ट ऐड करने से, नया कस्टमर ऐड करने से ये अपने का डबल स्टोरी ग्रोथ मिल रहा है। ओके सर, ये जो लार्ज कस्टमर्स हैं जैसे रैलिस है, कोरोमंडल है, ये सब ऑलरेडी मार्केट में बहुत ही इंट्रेंच्ड प्लेयर है। वन सेकेंड, इसमें भी बहुत कॉम्पिटिशन है, तो मतलब इनको हम पेनिट्रेट करके इनको ग्रो करने के लिए हमारा क्या वैल्यू प्रोपोजिशन है? व्हाई आर दे बाइंग फ्रॉम अस एंड नॉट, मतलब हम, हमारी इनसे क्यों ग्रोथ आ पा रही है? हमारा ऐसा क्या हम डिफरेंटली कर रहे हैं, ये क्या वैल्यू प्रोपोजिशन है वर्सेस द कॉम्पिटिशन? डिमांड जनरली उसको जो टाइम पे मटेरियल चाहिए वो टाइम पे हम प्रोवाइड कर देते हैं। दूसरा, जैसे रैलीज का प्रोक्योरमेंट प्रोसेस ऐसा है कि वो हरेक लोगों से मार्केट से माल परचेज नहीं करता, उसका क्यूसी डिपार्टमेंट अप्रूव करेगा, वही वेंडर से वो सप्लाई वो परचेज करेगा। तो हमने एक साल तक उसका, हमारी 6 से 7 प्रोडक्ट हमने अप्रूव करवाया रैलीज क्यूसी में। तो अब इस साल से वो थोड़ा थोड़ा बाइंग चालू किया। जैसे उसका सिस्टम ऐसा है कि फर्स्ट टाइम वो अगर कोई मटेरियल उसको 50 टन चाहिए तो 50 टन न्यू वेंडर से वो नहीं लेंगे, पहले वो 5 टन लेगा, फिर दूसरी बार 10 टन लेगा, फिर वो 50 टन लेगा, अगर हम L1 में हो गए तो भी नहीं लेगा। तो ये हमने सिस्टम लास्ट ईयर से स्टार्ट किया था, तो इस साल हमें एंट्री मिली है, हमने 6-7 प्रोडक्ट उसको प्रायोरिटी स्टेज में भेजा है। अब नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट टाइम से हमारा जो ग्रोथ आएगा वो ज्यादा इम्प्रेसिव होगा। ओके ग्रेट सर, मैं सेकंड क्वेश्चन है कि जो हम लोग इतना बड़ा केपेक्स कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग प्लांट डाल रहे हैं, अभी तक हमारी स्ट्रेंथ देखा जाए तो वो थी फार्मर मार्केट फॉर्मुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन, इट वॉज मोर ऑफ अ डिफरेंट काइंड ऑफ बिजनेस। और कई बार हम देखते हैं जब इस बैकग्राउंड से कोई होता है और मैन्युफैक्चरिंग में जाता है तो इट्स नॉट अ ईजी जर्नी, इनिशियल काफी ट्रबल्स आती हैं इन टर्म्स ऑफ गेटिंग एफिशिएंसी एंड ऑल दोज थिंग्स, बट गिवन इतना बड़ा हमने केपेक्स कर लिया और पूरा कंप्लीशन पे है, तो कैन यू शेयर मोर अबाउट इट एज टू व्हाट गिव्स यू कॉन्फिडेंस कि इसको हम अच्छे से ऑपरेट कर पाएंगे, स्केल अप कर पाएंगे या इसमें हमारी एफिशिएंसीज आ पाएंगी? तो कोई भी नया प्रोजेक्ट करते हैं तो उसमें इश्यू प्रॉब्लम तो आता रहता है ना, तो उसका हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन होता ही है। तो हमने तो ये 4 साल पहले डिसाइड किया था कि अपने को इंग्रेडिएंट्स में जाना है, एक्टिव इंग्रेडिएंट्स में, और आज हम वो करके बैठे हैं। तो उसमें सब इन एंड बर्ड्स है, जैसे हमने नया प्रोडक्ट भी इसमें मल्टीपल प्रोजेक्ट हमने ऐसा सेट किया है कि उसमें नया केमिस्ट्रिकल फ्यूचर में कोई भी आता तो वो हम कर पाते उसमें, क्योंकि जो टेक्निकल ग्रेड का जो प्लांट डाला है उसमें क्या चाहिए, उसको कितना टेम्परेचर तक ले जाते हैं, कितना माइनस टेम्परेचर पे जा सकते हैं, क्या प्रोसेसिंग है, वो सब इंफ्रास्ट्रक्चर जो है हमने वो एस्टेब्लिशमेंट किया है। और सिंथेटिक पैराथोड का हमारा मेजर प्लांट था, तो पैरेलल हमने 5-7 प्रोडक्ट और भी ऐड कर लिया, तो वो साथ साथ में हम अभी से प्रोडक्शन कर पाते। जैसे मैंने बताया आपको कि CTPR है, डाइमिथोमॉर्फ है, थायोमिथोक्साम है, ये रूटीन प्रोडक्ट सारा जो है वो हम पैरेलली इसी प्लांट में बना पाएंगे। तो इसकी वजह से हमारा जो मल्टीपल प्रोडक्ट होगा, तो ये क्योंकि एग्रीकल्चर है ऑलवेज कंटिजेंसी पे चलना पड़ता है, तो जो प्रोडक्ट का डिमांड आया है तो डिमांड के बेस पे हम उसको प्रोडक्शन करके मार्केट को सर्व कर पाते, तो ये लेवल का हमने प्लांट फैसिलिटी डेवलप किया। थैंक यू सर, आई विल गेट बैक इन टच। वेलकम। Thank you. Next question is from the line of Harsh, a professional investor. Please go ahead. Hello, sir. Congrats for the good set of results, sir. Meri do question thi, sir. The first thing was, we see an increase in receivables. So is this because is quarter humne higher B2B formulation sales kiya hai, jahan pe hamara receivable cycle thoda lamba hota hai? Yeah, hello. Receivable mainly, as you know, that quarter two is always the best month for in terms of sales. So our normal credit periods are around 90 to 120 days. So in August month, we have maximum sales. So that collection will comes in the month of October and November. So this is a normal pattern in Q2, and as on 30th September, our receivables are always high. So it is just normal, not an extraordinary feature for this. And is there a receivable difference in our B2B and our B2C business? In terms of credit? In terms of credit, I mean. Yeah, so no, there is not much difference. We have same terms of credit for both kind of verticals. Okay. My next question was about the fire incidents which we had in our technical plant. Can you talk how that happened and why did we have fire in a plant which was only under construction and not operational? Yeah, fire.
Hello. Hello, sir. Good afternoon. Yeah. Good afternoon. Sir, sorry to interrupt you, but your audio is not coming clearly. Hello. Hello. Harsh, may I request you to mute your line from your side, please? Thank you. Hello. Sir, you may go ahead, yeah. Okay. जैसे फायर का ऐसा इश्यू हुआ था, उसमें मेन जो इंसुलेशन मटेरियल था, इंसुलेशन मटेरियल और पैरेलल एक्टिविटी सब चल रहा था, तो पैरेलल एक्टिविटी की वजह से जो वेल्डिंग वो सब चल रहा था, उसी की वजह से माइनर फायर हुआ है। हेलो सो सर, इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्शन और एनीथिंग और आवर प्लान्स दैट डिडंट अफेक्ट एनीथिंग राइट? So, yeah, it is during construction of activities of welding, so some spark is cause of a minor fire, so it doesn't cause much loss to us, and it is under control, and within half an hour, it is under control, so nothing much, it's a small fire. Okay, perfect. And so, a last question, I think in the last question that you were responding, you mentioned something about CTPR. So, if we have plans to manufacture CTPR, but we don't have licenses currently, right? Can you talk a little bit more about registrations for CTPR in India? Yeah. CTPR, actually, chlorantraniliprole, technically is a patented molecule. In last August, they have off-patent. And we have, meanwhile, we taken license, and that's why we have planned for this product in the immediate year. So we already have the license from okay, perfect, sir. Thank you for answering my questions. Thank you. Next question is from the line of Vanil Desai from Total Capital. Please go ahead. Hi, good morning, sir. And first of all, congratulations for very good numbers. Sir, my first question is yeah, कि यू नो अपने ब्रांडेड फॉर्मुलेशन साइड पे देखे तो यू नो इरेटिक मॉनसून होने के बाद भी हम 5% ग्रो कर पाए, बट हिस्टोरिकली हम काफी अच्छे ग्रोथ मतलब 20% प्लस ग्रोथ से हम ग्रो कर पाते हैं. तो सर यू नो गिवन वॉट एवर इज द करंट सिचुएशन, उसके हिसाब से इस साल हम कैसे उसका ग्रोथ देख रहे हैं और यू नो उसके बारे में थोड़ा बताएंगे. ब्रांडेड फॉर्मुलेशन में जैसे हम लोगों ने पिछले साल कुछ नए स्टेट ओपन किए थे, नॉर्थ इंडिया और महाराष्ट्र, तो वहां से हम लोगों को ग्रोथ आया है. और जैसे सर ने बताया कि 5% ग्रोथ ही आया सेकंड क्वार्टर में, उसका वजह था वेस्ट जोन में जो ड्राई स्पेल था, ड्रॉट कंडीशन, जहां पे हमारा ऑलरेडी एस्टेब्लिश मार्केट है, तो वहां से थोड़ा सेटबैक रहा. पर आगे जो न्यू ओपनिंग स्टेट है वहां से भी, और जहां पे हम लोग एस्टेब्लिश स्टेट है वहां से भी अच्छा ग्रोथ आ सकता है, क्योंकि हमारा स्ट्रेटेजी जो है वो फील्ड लेवल पे डिमांड जनरेशन का है. और वैसे देखे तो वॉल्यूम वाइज ग्रोथ देखे तो मोर देन 25% हम लोगों ने वॉल्यूम वाइज ग्रोथ किया है, पर मार्केट में प्राइस पिछले क्वार्टर से बहुत डाउन थे, तो उसकी वजह से रेवेन्यू वाइज ग्रोथ थोड़ा कम दिख रहा है ब्रांडेड. ओके ओके, सो वॉल्यूम ग्रोथ 25% इवन इस क्वार्टर में था हमारा. हाँ, वॉल्यूम ग्रोथ चीज आई. अच्छा, ओके. एंड सर, रवि सीजन कैसे देख रहे हो, मतलब आपको क्या ग्राउंड लेवल से फीडबैक मिल रहा है, और प्राइसिंग सिचुएशन मतलब अभी भी स्टेबल हुआ है या अभी भी यू नो प्राइसेस आर फॉलिंग? प्राइसिंग सिचुएशन अभी देखे तो स्टेबल, काफी स्टेबल हो गया है. और रवि का जो कंसर्न है, तो लास्ट में जो अगस्त ड्रोथ में गया, फिर सितंबर में वेस्ट जोन में अच्छा बारिश हो गया था, तो रबी का एकरेज ऑप्टिमिस्टिक है और हम लोग उसमें से अच्छा बिजनेस अपॉर्चुनिटी हमारे लिए देख रहे हैं. ओके, तो सर 15% टाइप ग्रोथ रेवेन्यू लेवल पे पॉसिबल है या कैसे देखना चाहिए सर उसको? रूटीन ग्रोथ जो है. अच्छा सर, दूसरा क्वेश्चन मेरा अपने टेक्निकल साइड पे, तो मतलब जो साइका वाला प्लांट है उसमें हमने लिखा है कि हमारे हमने ऑलरेडी 13 रजिस्ट्रेशन रिसीव किए हैं और 2-3 एक्सपोर्ट मार्केट में रजिस्ट्रेशन है. तो सर इस सेगमेंट में सिंथेटिक पायरोथेट के सिवा और कोई रजिस्ट्रेशन हमने रिसीव किए या सब सिंथेटिक पायरोथेट के ही है?
सिंथेटिक पायरेफिन के अलावा हमने दूसरा मॉलिक्यूल भी रजिस्ट्रेशन में डाला है, तो उसमें मेनली 13 रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी हो गया है और बाकी सब 29 अंडर प्रोसेस में है। बिकॉज सर हम काफी नजदीक है अपना कमर्शियल प्रोडक्शन स्टार्ट करने के लिए, तो थोड़ा ये बताएंगे कि किस टाइप के प्रोडक्ट बास्केट के साथ हम अपना कमर्शियल प्रोडक्शन चालू करेंगे, बिकॉज ओवरऑल इंडस्ट्री लेवल पे एक्सपोर्ट मार्केट में इवन डोमेस्टिक मार्केट में काफी चैलेंजिंग सिचुएशन है, तो हम कैसे हमारा प्रोडक्ट मार्केट स्ट्रेटेजी रहेगा वो उसके बारे में थोड़ा बताएंगे। हमारा जैसे मार्केट के हिसाब से स्ट्रेटेजी हमने ये डिसाइड किया है कि जैसे सिंथेटिक पायरेथ्रोड के अलावा जो सीटीपीआर है मतलब क्लोरेंटिनिपोल है, डाइमिथोमोर्फ है, थायोमिथोक्साम है, जो थायोमिथोक्साम हमने इसलिए सिलेक्ट किया कि वो हमारा इंटरनल कंजप्शन बहुत बड़ा है, हम ईयरली 150-200 टन यूज करते हैं, तो वो इन हाउस हो जाएगा 100% पूरा। और डाइमिथोमोर्फ में दोनों वर्टिकल्स देख रहे हैं, एक्सपोर्ट भी अच्छा है और डोमेस्टिक मार्केट अभी ग्रोइंग हो रहा है, न्यू मॉलिक्यूल्स है। और तीसरा यह सीटीपीआर जो मैंने आगे भी बात किया था कि वो अभी रिसेंटली पैटर्न ऑफ हुआ है, तो उसका भी डोमेस्टिक में ग्रोइंग मार्केट रहेगा और उसका अलग अलग 3-4 फॉर्मुलेशन है, तो वो सब में अपना एंट्री होने के अपना इंटरनल कंजप्शन जैसे ब्रांड में B2B में भी बढ़ेगा और हम एक्सपोर्ट में भी रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस उसको स्टार्ट कर दिया। और ये तो इसके अलावा जो सिंथेटिक पायरेथ्रोड का मॉलिक्यूल है जैसे सेपरमेथ्रिन है, अल्फामेथ्रिन, परमेथ्रिन, वो तो कंटिन्यू रहेगा ही और अपना वो एक्सपोर्ट में भी और जो यहाँ मल्टीनेशनल के साथ टाइप और जो कॉर्पोरेट लेवल का टाइप है वो हमने ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है। तो ये हमारा मल्टीपल स्ट्रेटेजी रहेगा, ये 5 से 6 प्रोडक्ट लेके हम एंटर हो जाएंगे मतलब दिसंबर लास्ट तक, और जनवरी फरवरी से जो न्यू ईयर का सीजन का प्लानिंग रहता है तब तक हम रेडी कर देंगे अपने लेवल पे। और सर अभी के जो प्राइसिंग सिनारियो है उसके हिसाब से जो भी 5-6 प्रोडक्ट हम चालू करेंगे उसमें क्या 33-35% ग्रॉस मार्जिन पॉसिबल है या पहले हमको थोड़े कम ग्रॉस मार्जिन पे काम करना पड़ेगा और जब प्राइसिंग सिचुएशन इम्प्रूव होगा देन कॉम्प्रोमाइज करना ही पड़ेगा। अच्छा ओके, तो हम थोड़ा लोअर ग्रॉस मार्जिन पे भी करेंगे टू गेट एंट्री इनटू द मार्केट। पर इसमें ऐसा है ना सर, जैसे जो जेनरिक मॉलिक्यूल है जो एस्टेब्लिश मॉलिक्यूल जैसे साइपर है, अल्फा है, परमेथ्रिन, उसमें हमें एंट्री लेने के लिए थोड़ा मार्जिन कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, लेकिन जैसे ये न्यू मॉलिक्यूल्स है सीटीपीआर है, डाइमिथोमॉर्फ है, तो उसमें तो ऐसा कॉम्प्रोमाइज करने की जरूरत नहीं होती है क्योंकि वो सबका नया है, अपना नया है, वैसे एज ए मॉलिक्यूल नया ही है तो वो सबका रहता है, उसी हिसाब से मार्जिन वाइज उसमें अच्छा रहता है। थैंक यू Dhwanil, I'll request to come back for a follow-up question. The next question is from the line of Jainam Dhirani from Swan Investments. Please go ahead. Good afternoon, sir. Thanks for giving this opportunity. And congratulations for a great set of numbers. So, mere thode questions hai. So, ek sir, aap abhi bata rahe the ke hamare technical plant mein koi naye products bhi rahenge, jo naye molecules. So, aage jaake, what is the mix that we are expecting ke कितने नए मॉलिक्यूल रहेंगे और कितने जेनरिक रहेंगे? ये नया मॉलिक्यूल मैंने बताया ना, जैसे सीटीपीआर है, डाइमिथोमॉर्फ है, थायोमिथोग्राम है, जो पहले हमने प्लान नहीं किया था, अभी ये फर्स्ट फेज में हमने वो ऑलरेडी डिसाइड कर दिया है। नेक्स्ट फेज जो रहेगा उसमें और मॉलिक्यूल रहेगा जो मार्केट के हिसाब से उसकी डिमांड वाला मॉलिक्यूल रहेगा, जैसे डॉल्फिन पाइरोइड है या पाइमेट्रिजोन है, डिनोटोफ्यूरोन है, उस तरीके का प्रोडक्ट का भी हम नेक्स्ट फेज में प्लानिंग करते रहेंगे। अच्छा, तो पहले फेज में सब जेनरिक ही रहेंगे ना, सेकंड फेज में थोड़े से स्पेशलाइज जाएंगे ना? इसमें ये प्रोडक्ट, इसलिए ये प्रोजेक्ट हमने पूरा ऐसा मल्टीपल प्रोजेक्ट बनाया है कि हमें कोई भी प्रोडक्ट उसमें सेटअप कर सकते। अच्छा ओके, इसमें होना चाहिए इंसेक्टिसाइड एंड फंजीसाइड, विटिसाइड का एक जो मॉलिक्यूल है वो नहीं कर पाते क्योंकि उसका प्रोजेक्ट हमें अलग ही करना पड़ता है, ये प्रोजेक्ट में नहीं कर सकते। एंड सर एक मुझे थोड़ा जानना था कि हमारा रिसीवेबल इतना बढ़ गया है, सो यही ट्रेंड रहेगा आगे जाके कि अभी कुछ इसमें हम लोग ट्राई करेंगे कम करने का? सर जी, इस बिजनेस में ऑलवेज ऐसा होता है, आप किसी भी कंपनी का उठा कर देखो तो सेकंड क्वार्टर ओनली फॉर सेल्स, बराबर, सेल्स हाईएस्ट रहता है, तो जो सेल्स अपना अगस्त सितंबर में रहेगा उसका पेमेंट तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर में आएगा, तो पेमेंट टर्म जनरली 90-120 डेज रहता है, तो हमारा सेकंड क्वार्टर ऑलवेज फोकस रहता है सेल्स पे, और
जो पेमेंट टर्म्स है उसी हिसाब से थर्ड क्वार्टर ऑलवेज कलेक्शन का रहता है मेजरली मेजरली, क्योंकि सेल्स तो पैरेलल होता ही रहता है, तो ये टेंडेंसी है इस बिजनेस का, तो उसी हिसाब से हमारा भी है, क्योंकि हमारा लास्ट ईयर से सेल्स भी जो बढ़ा है तो नेचुरली रिसीवेबल भी बढ़ेगा। और जनरली ये क्या होता है कि सितंबर वगैरह से हार्वेस्टिंग स्टार्ट हो जाता है तो कलेक्शन का टाइम अक्टूबर से स्टार्ट होता है, अक्टूबर नवंबर जो है वो कलेक्शन का पीरियड रहता है। ओके, एंड सर हमारा मेन मार्केट अभी भी महाराष्ट्र गुजरात ही है ना, फॉर टेक्निकल स्टॉक्स भी वही फोकस एरिया रहेगा ना इनिशियली? हमारा गुजरात एमपी और राजस्थान वेल एस्टेब्लिश मार्केट है, और थर्ड हम महाराष्ट्र में डे बाई डे एस्टेब्लिश करते जा रहे हैं, तो ये जो वेस्टर्न जोन है उसमें हम मतलब सब तरीके से एक लेवल पे एस्टेब्लिशमेंट है हमारा, और बाकी का जो एरिया है ईस्टर्न पार्ट में भी हमारा प्रेजेंस है, नॉर्थ इंडिया हमने लास्ट ईयर से चालू किया है और साउथ इंडिया नेक्स्ट ईयर से चालू करने जा रहे हैं, तो उस तरीके की हमारी ब्लॉक वाइज स्ट्रेटेजी रहता है। और B2B जो बिजनेस है वो हमारा ऑल ओवर इंडिया में पैन इंडिया में है, वहां कोई हमें ऐसा नहीं कि स्टेट में नहीं है उस तरह है, पर B2B में भी हम आप बता रहे हो जैसे स्ट्रॉन्ग तो वेस्टर्न जोन में है और नॉर्थ और साउथ तो ऑपरेट कर ही रहे। थैंक यू सर, एंड विशिंग द होल टीम हैप्पी दिवाली। थैंक यू। थैंक यू, हैप्पी दिवाली। थैंक यू। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम द लाइन ऑफ नीरव जी मोरिया फ्रॉम एनुअल रिसर्च, प्लीज गो अहेड। या गुड आफ्टरनून सर। सर मेरे दो क्वेश्चन थे, तो पहला क्वेश्चन ये है सर कि हमारा जो B2C फॉर्मुलेशन बिजनेस है वहाँ पे लास्ट 2-3 साल से हम देखे तो हमारे प्रोडक्ट लॉन्चेस काफी एग्रेसिव है, मतलब इन लास्ट 3-4 ईयर्स वी हैव लॉन्च क्लोज टू 72 प्रोडक्ट्स, उसमें से 21 प्रोडक्ट्स तो लास्ट ईयर ही लॉन्च किए थे, और जैसे आपने बताया कि CTPR या मिक्साम तो ये अभी हमने लॉन्च किया, जैसे ब्रह्मोस है, फिर लोखंडी है, तो ये हमने सितंबर मंथ में लॉन्च किया, लिथॉक्स है। तो सर ये जानना था आपसे कि इन B2B B2C बिजनेस जहाँ पे कंपटीशन काफी ज्यादा है और वी नीड टू बी वेरी क्लोज टू द फार्मर्स, कनेक्टेड टू द फार्मर्स, तो हम हमारा पेनिट्रेशन लेवल कैसे इम्प्रूव कर रहे हैं? जैसे इंडिया में अगर देखें तो क्लोज टू 11 से 12 करोड़ फार्मर्स हैं, तो अगर आप पर्सपेक्टिव दे जहाँ से हमारा B2C सेल ज्यादा आ रहा है वेस्टर्न बेल्ट से, वहाँ हमारा फार्मर पेनिट्रेशन कितना है? बिकॉज जैसे जैसे वो बढ़ेगा डोसेज पर एकरेजेस बढ़ेगा, क्रॉप्स बढ़ेगा, तो वहाँ हम क्या कर रहे हैं? एक आपने लिखा है एनुअल रिपोर्ट में कि हमने मार्केटिंग टीम को स्ट्रेंथन किया है, तो सर उसके अलावा हम क्या चीज कर रहे हैं जिससे कि हमारा फार्मर पेनिट्रेशन और बढ़े और हमारा सेल्स बढ़ता रहे वही फार्मर से? ओके, गुड आफ्टरनून, विशाल हियर। अभी B2C में देखे तो मोर देन 3 लाख फार्मर को हम लोग सर्व कर रहे हैं, और स्ट्रेंथ हमारा B2C का पूरा टीम है उसके KRA में ही हम लोगों ने फिक्स किया है फील्ड लेवल डिमांड जनरेशन, मतलब फार्मर के फील्ड पे जाना है, डेमोन्स्ट्रेशन करना है, फार्मर मीटिंग करना है, फील्ड डे मतलब जहाँ पे रिजल्ट मिला है हमारी प्रोडक्ट का वो दूसरे किसानों को दिखाना है, उससे माउथ पब्लिसिटी के थ्रू हम लोग ग्रोथ कर पा रहे हैं। तो ये जो की स्ट्रेटेजी है फील्ड लेवल डिमांड जनरेशन वो मेन है, उसकी वजह से हम लोग B2C में ग्रोथ कर रहे हैं। दूसरा चीज हमारे पास जैसे आप डेटा देखेंगे तो मोर देन 400 CIB लाइसेंस है, तो उसमें से हम लोग एक एनालिसिस करते हैं कि फार्मर का कॉस्ट कौन से मॉलिक्यूल में कम जाएगा या तो कॉम्पिटिटिव रहेगा, उसमें चैनल को मार्जिन और कंपनी को मार्जिन कैसे अच्छा रहेगा, उस हिसाब का स्ट्रेटेजी करके प्रोडक्ट चूज करते हैं और उसके ऊपर फिर डिमांड जनरेशन एक्टिविटी करते हैं, तो हमारा जो ग्रोथ मार्जिन है वो भी इम्प्रूव होता है और हम लोग कॉम्पिटिशन में सस्टेन कर पाते हैं। दूसरा चीज हम लोग जैसे MD साहब ने बताया कि इन्वेंट्री में और डेप्टर में काफी हमारा अच्छा डिसिप्लिनरी है और कंट्रोल है, तो उसकी वजह से आप सेल्स रिटर्न देखेंगे दूसरी कंपनियों से तो काफी हमारा कंपेरेटिवली लो है, वो भी एक है कि हम लोग सस्टेनेबल बिजनेस आगे कर पा रहे हैं। सर ये हमारा जो वेस्टर्न बेल्ट है जैसे गुजरात है, MP है, तो हमारा जो ब्रांडेड फॉर्मुलेशन बिजनेस है आज जो फर्स्ट हाफ में हमने कुछ 110 करोड़ की सेल्स की है, तो वो ब्रेकअप किस हिसाब से है कि मतलब जैसे गुजरात की मार्केट कितनी है और हम उस
उसमें कितना तक पेनेट्रेट कर पाए और कितना हम और बढ़ा सकते हैं, बिकॉज हम प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं उनको मैच्योर होने में भी टाइम लगता है। तो हमारी हर एक प्रोडक्ट, जैसे हम फॉर एग्जाम्पल की बात करें तो जो हमने 2-3 साल पहले लॉन्च की और अभी वो प्रोडक्ट बहुत अच्छी कर रही है, तो कितना टाइम लगता है एक प्रोडक्ट को मैच्योर होने में और उसको साइजेबल रेवेन्यू जनरेट करने में? कोई भी प्रोडक्ट को डेवलप करने में हम लोगों को 2 साल लगता है। पहले साल हम लोग डिमांड जनरेशन एक्टिविटी करते हैं और दूसरे साल उसका वॉल्यूम हम लोगों को मिलता है और उसमें कॉन्ट्रीब्यूशन है हम लोगों का, मतलब अच्छा रहता है। और 5 स्टेट में आपने जो बात किया कि गुजरात और ये गुजरात, महाराष्ट्र, एमपी, और उसमें हमारा 70% बिजनेस जो है अभी उसमें से आ रहा है। बाकी जो न्यू लॉन्चिंग स्टेट है वहां पे हम लोग डेवलपिंग स्टेज में है। गुजरात का आप जो बात कर रहे थे, अप्रोक्सीमेट 2000 करोड़ का मार्केट है, उसमें हम लोग 60-70 करोड़ अभी बिजनेस कर रहे हैं, तो काफी अच्छी पोजीशन में है। और यहाँ पे भी हम लोग नेक्स्ट ईयर 70-80 करोड़ से प्लान कर सकते हैं। Thank you. Sorry to interrupt you, Nirav. I'll request to come back in the question queue for a follow-up question. A request to all the participants, please restrict to 2 questions per participant and please come back in the question queue for a follow-up question. Next question is from the line of Shikhar Mundra from WeWork Commercial. Please go ahead. हाय सर, फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेट्स ऑन अ गुड सेट ऑफ नंबर्स। सो मेरे को ये समझना था, जो ये 220 करोड़ का लगभग केपेक्स कर रहे हैं, इसका इकोनॉमिक्स कैसे है, लाइक इसका रेवेन्यू पोटेंशियल क्या है और कितना कैप्टिवली यूज होगा, कितना बाहर बेचेंगे, एंड काइंड ऑफ इंक्रीमेंटल इबिटा कितना इस पे अपन एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन? ओके, सो एज आई मेंशन अर्लियर, हमारा एबिटा मार्जिन ऑन ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होगा, तो 3-4% एडिशनल मार्जिन विल गेट फ्रॉम दिस न्यू प्लांट। और जो अभी हमें 220 करोड़ का ऑलरेडी वी इंकर्ड कैपेक्स ऑन दिस, सो इससे वी आर टारगेटिंग ऑलमोस्ट 3 टाइम एसेट टर्न रेशियो व्हेन इट रीच द ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन कैपेसिटी। ओके, सो अराउंड 650-670 करोड़ का अराउंड रेवेन्यू पोटेंशियल है, उसमें हाउ मच वुड यू से, लाइक 60-70% वुड बी कैप्टिवली कंज्यूम? Captive consumption will be around 25%, 25-30% will be captive consumption, and other will mostly will into the, we are targeting export market and the domestic institutional market. So, lagbhag I would say 150-200 crores ka production will be used captively and the rest will add to the top line, 350-400 crores? Correct. Acha, okay. And utilization, it will be the outside sales other than captive, we are targeting around 600 crores. That is outside sales other than captive? Yes, yes. Acha, okay. It is the optimum capacity utilization. Acha. So we are planning for a turnover of about 1,000 crores total on a company level. Is that right? When it reaches optimum utilization? So the outside sale will be around 600 crore, we are saying, and around 100 crore, 150 crore we are using captive consumption. So 800 crore will be the total turnover. Acha, okay. So abhi jo existing plant hai, uska kya capacity utilization hai? So it is around 50%. It is 45-50% range mein. Acha, okay, right. दूसरा, आई वांट टू अंडरस्टैंड योर प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। तो वो लाइक एक प्रोडक्ट लॉन्च होता है तो उसका लाइक कितना, आई मीन फर्स्ट 5 इयर्स में कितना परसेंट ऑफ उसका सेल्स होता है, फिर कैसे टेपर डाउन होता है, और रादर यू कैन टेल मी कि लास्ट 5 इयर्स में जो प्रोडक्ट लॉन्च हुए थे अभी कितने परसेंट ऑफ सेल्स है? देखिए, प्रोडक्ट का लाइफ साइकिल देखो तो डिपेंड करता मार्केट पे। अगर कोई प्रोडक्ट नया लॉन्च करे और दूसरे तीसरे साल अगर उसका कोई ऑप्शन दूसरा मिल जाए कि भाई उससे ये चीप है और इफिकेसी उसका ज्यादा है, तो ये डाउन हो जाता है, दूसरा स्टार्ट हो जाता है। लेकिन ऑन एन एवरेज आप देखो तो आज अगर हम कोई नया प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करते हैं, लॉन्च करते हैं, तो उसका आने वाले 2-3 साल तक उसके मार्जिन वाइज भी अच्छा रहता है और ग्रोथ भी रहता है। उसके बाद आगे देखते कोई ऑप्शन दूसरा मिलता है तब उसी बेस पे, कंटीजेंसी बेस पे हम प्लान करते हैं। पर हमने ये स्ट्रेटेजी बनाया है कि ईच एंड एवरी ईयर हमारा मार्केट एनालिसिस, मार्केट सर्वे चलता रहता है
और दो से तीन प्रोडक्ट का हम कष्ट निकालते हैं कि ये दो या तीन प्रोडक्ट है कि उसको अपने को मार्केट का अंडरस्टैंडिंग समझ के उसको लॉन्च करते हैं और उसका सेगमेंट डिसाइड करते हैं भी ये क्रॉप में ये पेस्ट में या एक क्रॉप में ये वीड के लिए ये प्रोडक्ट हमें लॉन्च करना है। तो उसी बेस पे फर्स्ट ईयर हम मार्केट डिमांडिंग एंड लॉन्चिंग इंट्रोडक्शन वो सब करते हैं, नेक्स्ट ईयर उसका आउटपुट मिलता है। तो अगर उसका लाइफ अच्छा है तो वो आगे तक चलता रहता है, कंटिन्यू रहता है। अदरवाइज क्या होता है, वो थोड़ा वॉल्यूमेट्रिक कम होगा लेकिन कंटिन्यूस चलता रहेगा। ऐसा नहीं है कि दो साल पांच साल के बाद वो प्रोडक्ट पूरा बंद हो जाए, पर उसकी मार्केट के हिसाब से चलता रहता है। क्योंकि अब मार्केट में देखो तो पिछले 25-30 साल से कोई ऐसा प्रोडक्ट नहीं है कि वो 100% बंद हो गया, उसकी डिमांड नहीं है। जो आता है उसकी स्पेस कर लेता है और कहीं ना कहीं वो प्रोडक्ट कंटिन्यू चलता रहता है। ओके ओके फाइन, ऑल राइट, थैंक यू सर। थैंक यू I request to all the participants, please restrict to two questions per participant. Next question is from Lano Shreya Pokarna from Niveshe. Please go ahead. Yeah. What is this? Hello? Yes. Yeah, hi. Thank you for the opportunity and congratulations on a very good set of numbers. Sir, mujhe puchna tha ki jo hamara technical wala plant hai, usme hum export pe kya, aap kya guidance de sakte ki export kitna target kar sakte hain hum? At optimum utilization. ये ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन पे एक्सपोर्ट में शॉर्ट गेम नहीं है मैडम, ये है ना लॉन्ग टर्म गेम है। जैसे हमने अभी से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस पिछले लास्ट ईयर से चालू कर दिया है, जो कंट्री में अपना रजिस्ट्रेशन मिलना होगा मिल जाएगा, उसी हिसाब से वहाँ हम उसको सेटअप कर सकते हैं। और एट प्रेजेंट लेवल पे अपना डोमेस्टिक स्ट्रांग रहेगा और जो कंट्रीज में रेगुलरिटीज कम है, जो रेगुलरिटी मतलब रेगुलरिटी कम है, वहाँ हमारा एंटर जो अभी एग्जिस्टिंग कर रहे हैं वहाँ तो स्टार्ट हो ही जाएगा और नेक्स्ट पेज पे जो जो रजिस्ट्रेशन मिलता जाएगा उसी हिसाब से हम उसको एक्सपोर्ट में बढ़ते जाएंगे। अच्छा, तो आपने पास कोई टाइमलाइन है ये एक्सपोर्ट रजिस्ट्रेशन जो हमने अंडर प्रोसेस है उसका? इसमें मैडम ये अपने हाथ में नहीं होता, कंट्री टू कंट्री जो रेगुलेटरी है उसके हाथ में रहता है। कोई आ जाता है तो 6 महीने में भी आ जाता है, कहीं साल भी लगता है। तो ये ईयर एंड पे हमें काफी रजिस्ट्रेशन में प्रोडक्ट अप्रूव होने वाला है, तो नेक्स्ट ईयर से हमें वो बेनिफिट ले सकते हैं। पर हम श्योरली नहीं कह सकते ना कि भी ये कल अपने को हो ही जाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट का प्रोसेस है, कहीं क्वेरी आता रहता है तो उसका अपने को टाइम भी लग सकता है। ओके ओके, थैंक यू सर। थैंक यू। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम द लाइन ऑफ राहुल शाह फ्रॉम क्राउन कैपिटल, प्लीज गो अहेड। हेलो, गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून सर। जी ये 220 करोड़ कैपेक्स जो नया ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट है उसका आपने पोटेंशियल बताया, तो ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन तो फिर कब तक एक्सपेक्ट करेंगे आप? 2027 तक ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन में आ जाएगा इतना। तो 2027 के वो ईयर में, फाइनेंशियल ईयर में, तो भी नेक्स्ट मतलब इनिशियल स्टेज पे और फिर FY26 में फिर तो क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो? 24, 5, 6 and 7 मतलब 4 साल में ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो जाएगा 3-4। अच्छा, और करंट सिनेरियो की बात करें तो अब तक Q3 में आपको बिजनेस एनवायरनमेंट कैसा लग रहा है? हाउ इज डिमांड बिन और फिर आगे बाकी का साल में जनरली इस बिजनेस में एग्रोकेमिकल में ऐसा होता है जो खरीफ है बिजनेस जो Q1 एंड Q2 है, तो उसमें 60 to 70% अराउंड 60% बिजनेस खरीफ में होता है और 40% अराउंड बिजनेस रबी में होता है। और रबी का बिजनेस होता है ना वो जनरली श्योर होता है क्योंकि उसमें इन एंड बर्ड्स नहीं आता, बारिश नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। और खरीफ का बिजनेस रेन पे डिपेंड रहता है। तो अभी प्राइस भी मोस्टली स्टेबल है, क्रॉप जो सोइंग मेथड है मतलब सोइंग हो रहा है हार्वेस्टिंग के बाद वो भी ऑप्टिमम लेवल पे चल रहा है, क्रॉपिंग पैटर्न में भी कोई उतना चेंजेस नहीं है। तो ये रबी सीजन एट नॉर्मल होने वाला है और अपना जो ग्रोथ रेट है वो हम मेंटेन करेंगे, वैसा ऑप्टिमिस्टिक लेके चल रहे हैं। तो ये ग्रोथ आप क्वार्टरली मतलब ईयर ऑन ईयर बोल रहे हैं कि पूरे साल के बारे में बोल रहे हैं आप मेंटेन करेंगे? क्वार्टर टू क्वार्टर जैसे मैंने बताया, जैसे ईयर ऑन ईयर करते आ रहे वैसा ना, और मार्जिन भी रहेगी इसी रेंज में? या मार्जिन भी उसी रेंज में। ठीक है ठीक है, आई विल गेट बैक इन क्यू। थैंक यू एंड ऑल द बेस्ट। थैंक यू। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम द लाइन ऑफ योगंश जसवानी फ्रॉम मित्तल एनालिटिक्स, प्लीज गो अहेड। हेलो, गुड आफ्टरनून सर।
hi. Thank you for the opportunity. Am I audible, sir? Yes, bolie. Thank you, sir. काफी सारे questions तो answer हो गए. एक बस question और clarification कर लीजिए. तो जैसे सर हम लोग आपके numbers देखते हैं तो mostly हम लोग का Q1 और Q2 काफी strong आता है. First half काफी अच्छा आता है, उसमें से भी Q2 काफी अच्छा आता है. तो क्या अब जैसे आप अभी explain कर रहे थे कि आप लोग ने और सारी markets add on किए, नए नए states में हम लोग enter कर रहे हैं और काफी नए products भी launch कर रहे हैं, तो क्या उन सारी चीजों से हम ये भी मान सकते हैं कि गोइंग फॉरवर्ड हमारा जो सेकेंड हाफ है Q3 और Q4 उसके नंबर्स कंपेयर्ड टू जो हमारा फर्स्ट हाफ है उसके कंपैरिजन में थोड़े और बेटर आने लगेंगे, कि अभी भी हमें लगता है कि फर्स्ट हाफ ही हमारा ज्यादा बड़ा नंबर आएगा, सेकेंड हाफ कंपेरेटिवली उससे थोड़ा कम आएगा? ये जैसे अपना इंडियन एग्रोकेमिकल इंडस्ट्री है और डिपेंड करता है क्रॉपिंग पैटर्न पे बराबर और सीजन में, तो जो रेनी सीजन होता है ना सर उसमें जनरली पेस्ट अटैक ज्यादा रहता है रेनी सीजन में, मतलब खरीफ सीजन में. तो नेचुरली है जो मैंने आगे बताया वैसे 60% अराउंड खरीफ में ही टोटल जो कंजप्शन है वही होता है और रबी में थोड़ा कम रहता है. वो प्रोडक्ट का डिपेंड नहीं करता, क्रॉप पे डिपेंड करता है. सपोज जो पेस्टिसाइड हाइएस्ट पेस्टिसाइड कंज्यूमिंग क्रॉप है जनरली पैडी है, कॉटन है, बराबर है, तो वो खरीफ में ही मेजर होता है, रबी में नहीं होता है. तो रबी के क्रॉप जैसे आप देखो हाइस्ट एकरेज वीट का रहता है या दूसरा क्रॉप का रहता है, उसमें उतना पेस्ट अटैक नहीं रहता. तो क्रॉपिंग पैटर्न चेंज होने से उसकी जो पेस्टिसाइड यूज करने का जो टेंडेंसी है वो भी चेंज हो जाता है. तो वो कंपेरेटिवली आप देखोगे तो खरीफ से रबी लो ही रहता है, ईयर एंड ईयर ग्रोथ दिखेगा आपको, उसमें कोई डाउट नहीं है. समझाना पर कभी ऐसा नहीं होगा कि Q1-2 से Q3-4 में बिजनेस ज्यादा हो गया किसी भी कंपनी का. अरे सर एक क्लैरिफिकेशन और चाहिए था. आपने एक प्रीवियस पार्टिसिपेंट को जवाब दिया था कि CTPR का अप्रूवल आपके पास है, तो सर CTPR तो वो शायद 9-4 कैटेगरी में आता है, तो क्या हम लोग के पास वो रजिस्ट्रेशन वगैरह सब क्लियर है कि हम लोग किसी और के लिए बना करके देंगे या कुछ और उस तरीके का अरेंजमेंट है, वो थोड़ा सा समझा देंगे प्लीज. CTPR हमारे पास ओन लाइसेंस है, हमने लाइसेंस तो जो प्लांट है ना उसके ऐसा नहीं, CTPR का हमारे पास 13 लाइसेंस ऑलरेडी आ चुके हैं. ठीक है सर. एंड CTPR में भी सर कई सारे प्रोडक्ट्स हैं, तो उसमें भी कोई स्पेसिफिकली आपके पास प्रोडक्ट्स हैं या कोई उसकी रेंज आप बता सकते हैं? मैं समझा नहीं आपका पॉइंट. मैं कह रहा हूँ CTPR कैटेगरी के अंदर भी काफी सारे प्रोडक्ट्स आते हैं, तो उसमें प्रोडक्ट है ना जैसे CTPR मतलब क्लोरेंटिनिपोल 18.5% एक फॉर्मुलेशन है उसका, दूसरा फॉर्मुलेशन है CTPR प्लस थायोमिथोक्रम है, CTPR प्लस लैम्ब्रा है, ये तीन मॉलिक्यूल्स है अभी एज ऑन डेट. तो हमें उसमें से दो स्टार्ट कर दिया है, एक नहीं स्टार्ट किया है हमारा ब्रांड में, तो ऑलरेडी हमने लास्ट ईयर से स्टार्ट कर दिया B2C. तो सर ये जो लाइसेंस आप जो कह रहे हैं तो हो सकता है मेरा यहाँ पे थोड़ा सा समझ की डिफरेंस हो तो वो प्लीज बताइएगा, कि हम लोग के पास CTPR का मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस है कि 9-4 रजिस्ट्रेशन है? ना मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस है 9-3 में है, 9-4 टेक्निकल. आई थिंक पीछे सर ने बोला था कि CTPR का टेक्निकल लाइसेंस भी आ गया. हाँ तो टेक्निकल लाइसेंस 9-4 टेक्निकल है ना, 9-4T में है. पहली बार जैसे लाइसेंस है ना दो तरीके का होता है, एक फॉर्मुलेशन का अलग रहता है और टेक्निकल का अलग रहता है बराबर. तो अभी हमारे पास पहले फॉर्मुलेशन का था 9-4F का था, वो तो ऑलरेडी है हमारे पास एक साल पहले से, और अभी हमने रिसेंटली जो किया वो 9-4T लिया मतलब टेक्निकल का लाइसेंस लिया, वो 2-3 महीने पहले हमारे पास आ गया. नाइन्थ्री का तो है ना फर्स्ट टाइम जो करते हैं उसको 9-3 बोलते हैं, उसका लेंथी प्रोसेस और लंबा प्रोसेस. ठीक है सर, थैंक यू सर एंड ऑल द बेस्ट. थैंक यू. नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम लाइन ऑफ सुरेश पाल फ्रॉम पीस वेल्थ, प्लीज गो अहेड. Thanks for the opportunity, sir. Am I audible? Suresh, yes. Sorry, but then there's a lot of static from your line. Okay, just one second. Is it clear now? Yes, thank you. Yeah,
Sir, thanks for the opportunity. So my question is, most of the questions have been answered. I have two questions. Sir, since we are doing one new CapEx, so will there be any operating leverage benefit going ahead? And sir, what will be our growth guidance for this full year, that is financial year 24? So these are my two questions. Thank you. Can you please repeat your question? Yeah, my first question is, we have done a CAPEX which is going to come live next quarter. So will there be any operating leverage benefit? And my second question is, what will be the growth guidance for this year? So I'm talking about full year. So operating, you are asking about the margins? Yeah, both, sir. Both. Yeah, margin only. So we will have the operating benefit here in terms of margin as well as operation. As we are saying that around 25% we are using for the capital consumption. So it is going to help us in both the operation as well as the margins. Okay, sir. And what about our growth outlook for this full financial year? So we are targeting around 20% overall year-on-year growth in this current year. So that is volume level growth or top line level growth? Both. And sir, one more question. Since our CAPEX is coming live in quarter 3, quarter 4, so what will be the effect of in terms of depreciation cost in our P&L statement? So depreciation will be around 24 crore will be the overall yearly depreciation we are targeting. That will be additional depreciation or total? In total. Total. So that is for full year, right? 24 crore? Yes. Okay, thank you. That's all from my side. Thank you. Next question is from the line of Nirvana Laha, individual investor. Please go ahead. Hello, sir. Opportunity ke liye dhanyawad. Nirvana, sorry, your voice is not coming clear. Hello, can you hear me? Slightly. Yes. Sir, mera sawal employee cost pe hai. तो अगर हम इस क्वार्टर का एम्प्लॉय कॉस्ट देखें तो पिछले क्वार्टर से 2.6 करोड़ ये क्यों बढ़ा है, जो कि लगभग 50% इंक्रीज है. तो क्या ये नए प्लांट के एम्प्लॉयज के वजह से है और ये क्वार्टरली लेवल पे कैसा रहेगा फॉर द रिमेनिंग टू क्वार्टर? एम्प्लॉय कॉस्ट मोस्टली इट इज एडेड इन आवर सेल्स टीम एंड द अदर एंड सो This will be stable now going forward because we added. Last year, जो हम लोगों ने नए state launch किए थे, तो उसमें जो recruitment हुआ है, मतलब between the year हुआ है, उसका impact अभी दिखता है. तो अभी उसमें कोई change नहीं आएगा. जो additional होगा, वो Saikha project के लिए होगा, वही रहेगा. बाकी sales team का जो employee cost है, वो remains same. अच्छा, तो टेक्निकल प्लांट का और कितना एडिशन आप एक्सपेक्ट करते हो? क्वार्टरली अभी आपका 7.7 करोड़ एम्प्लॉय कॉस्ट है, तो अगर प्लांट कमर्शियल हो जाएगा तो कितना एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट पर क्वार्टर या पर ईयर आएगा? ईयरली 2 करोड़ अराउंड इट विल बी एडिशनल कॉस्ट. ओके, एंड दैट हैज नॉट कम इन द बुक्स राइट नाउ, राइट? सो इट विल बी एडिशनल फ्रॉम दिस लेवल, फ्रॉम करंट लेवल. इट विल कम फ्रॉम नेक्स्ट क्वार्टर. हेलो. Yeah, it is not coming correctly in our books. It will be, once plant is operational, it will come to our profit and loss account. Okay, all right. और आपने बताया कि जो 20 करोड़ कैपेक इंक्रीज हुआ है कंपेयर टू योर बजट, उसमें थोड़ा सा कॉस्ट इंक्रीज की वजह से हुआ है और थोड़ा सा एडिशनल इक्विपमेंट आपने एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए लगाया है. तो कैन यू गिव अस द स्प्लिट, 20 करोड़ में कॉस्ट एस्केलेशन की वजह से कितना हुआ है? The cost escalation is around 20-25 crores ke aaspaas hua hai, material and cost escalation, and certain machinery also we added and it is in process. So around 20 crore, as I mentioned, already we spent on this capex till date. Right, sir. So out of that, how much pertains to the equipment and the boiler shifting cost, etc.? Shifting cost is around 5 crore additional. So that is 5 crore additional for this boiler shifting cost. Okay, and for the equipment? Equipment,
equipments, almost around 15 crores we incurred on the additional equipments till date. Okay, okay, all right. And sir, last question. आपने seasonality of receivables के बारे में समझाया, तो सर इस अभी अगर हम देखें तो I think 160 days आपका receivables चल रहा है. अगर हम एक साल पहले का फिगर देखें September 2022, वो कितना रहा होगा? इन्वेंट्री करोड़ में भी बता सकते हैं आप, जस्ट फॉर अ लाइक टू लाइक कंपैरिजन. रिसीवेबल इफ यू सी ऑलरेडी इस प्रेजेंटेशन में हमें दिया हुआ है, इट वाज अराउंड सम 169 करोड़ रिसीवेबल था लास्ट ईयर एज ऑन 30 सितंबर, व्हिच इज अराउंड 169. सर 169 बोला आपने? या इट इज ऑलरेडी गिवन इन आवर प्रेजेंटेशन. ओके ओके ओके, ऑलराइट. All right, sir. Thank you so much for answering my questions and all the best to you. Thank you. Thank you. A request to all the participants, please restrict to 2 questions per participant. Next question is from the line of Shreya Pokharna from Niveshaay. Please go ahead. Yeah, hello. Hi, sir. Thank you for the opportunity again. I wanted to know whether the capex of 220 crores that we've done, is it the amount spent till now or is it the amount of the total capex for the technical plant? It's the amount spent till now. Okay, so are we expecting any further increase in this? Yeah, some more amount we are expecting, and so we are already this installation work is in process. A certain addition will be there in our total capex. Okay. Okay, thank you, sir. Thank you. Next follow-up question is from the line of Nirav Jimuria from Annual Research. Please go ahead. So thanks for the opportunity again. Sir, ये जानना था कि हम जो नया technical plan डाल रहे हैं, तो जो products है, तो we are also putting up MPVD and CMSC capacity. तो आगे जाके भी जो भी नए products आएंगे, वो backward integration के through ही होगा, मतलब intermediate भी हम ही बनाएंगे और technicals भी हम ही बनाएंगे, and that would be used for our formulations. किस हिसाब से रहेगा? और सर इसमें एडिशनल ये पूछना था कि हमारे प्लांट का फिक्स कॉस्ट कितना रहेगा सालाना, मतलब जैसे हम प्लांट शुरू करते हैं तो सालाना हमारा फिक्स कॉस्ट कितना रहेगा, जस्ट टू अंडरस्टैंड द ब्रेक इवन लेवल ऑफ द प्लांट. इसमें है ना, जो नया प्रोडक्ट हम ले रहे हैं उसमें कई प्रोडक्ट ऐसा है जैसे डाइमेथमोर्फ बताए, तो उसमें एक आध मटेरियल हमें इम्पोर्ट करना पड़ेगा और बाकी हम इन हाउस सेट करके बना सकते हैं. और जैसे सीटीपीआर है तो उसका मेन की रॉ मटेरियल हमें इंपोर्ट करके बाकी जो छोटा छोटा है वो यहाँ से मैनेज करके उसको बनाते हैं. वो डिपेंड करता है प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट नेचर. तो ये अपने प्लांट में और इंटरनली कितना वेल मैनेज कर सकते हैं कि लोएस्ट इंपोर्ट हो और वेल मैनेज हो यहाँ लोकल लेवल पे, तो ये प्रोडक्ट हमने इसीलिए सिलेक्ट किया. और सर हम यहाँ पे परमिथ्रिन नहीं बनाएंगे क्योंकि शायद इंडिया इज द ओनली प्रोड्यूसर ऑफ परमिथ्रिन, तो एंड दैट इज ऑल्सो ए गुड प्रोडक्ट अपना. वो तो ऑलरेडी बनाई लिया, तो इसके अलावा हम एडिशनल कर रहे हैं. बाकी ये तो जो हमने प्लान किया सिंथेटिक पायरेथ्रोड में, जैसे साइपरमेथ्रिन है, अल्फामेथ्रिन, परमेथ्रिन, बायफेंथ्रिन, वो तो ऑलरेडी है और उसमें तो कोई चेंजेस नहीं है, वो प्रोडक्शन तो रहेगा रहेगा. ओके. और सर वो प्लांट का अगर आप ब्रेक इवन कॉस्ट बता दीजिए, फिक्स कॉस्ट कितना रहेगा सालाना लेवल पे, तो पता चले कि कौन से लेवल से हमारा प्लांट प्रॉफिट करना शुरू होगा, अगर आप उसके ऊपर कुछ पर्सपेक्टिव दे सकते हैं तो. सो इट विल बी अराउंड 70 करोड़ वंस वी रीच इन विद द नेक्स्ट 1 or 2 ईयर, और फिक्स कॉस्ट विल बी अराउंड 70 करोड़. ओके. तो जब भी हम 600 से 800 करोड़ की सेल्स करेंगे तब हमारा फिक्स कॉस्ट 70 करोड़ रहेगा उसमें, ये मान के चले हम. हेलो हेलो, नहीं अगर हम पूरा 600 करोड़ करेंगे तब उसमें अराउंड हमारा 70 to 80 करोड़ का हमारा फिक्स कॉस्ट रहेगा. ओके ओके ओके. और जैसे जैसे हम मतलब पहले साल जैसे नेक्स्ट ईयर की बात करें FY24 और FY25 में, तो हमारा फिक्स कॉस्ट कैसे मूव होएगा, कुछ उस पर अंदाजा दे सकते हैं आप? तो इस करंट ईयर में इट विल बी अराउंड 35 टू 40 करोड़ ही रहेगा. ओके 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 सर, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच फॉर द आंसर्स. थैंक यू. Next question is from the line of Vivek Chaturvedi, an individual investor. Please go ahead.
सर हाय, जस्ट टू फॉलो अप ऑन द लास्ट क्वेश्चन, आपने कहा कि नेक्स्ट ईयर आई एम अज्यूमिंग FY25 में फिक्स कॉस्ट विल बी 35 to 40 crores फॉर द न्यू प्लांट, इज दैट करेक्ट? The current year it will be like this. Next year will also slightly it will increase. Okay, and sir, how much is the sales that we are expecting from the new plant in the next year, assuming whatever 30-40%, 50% capacity utilization next year, sales kitna expect kar rahe hain us plant se? The new plant you are saying? Yes sir. Next year? Yes sir. So next year around 150 crore we are targeting. This is FY25. Okay, 150 crores and we would have a gross margin of about 20-25% in the first year? Yeah, around 25%. Around 25%. So, sir, would it be fair to say then that this cost that you mentioned, 70 crores for next year, fixed cost for the new plant, does this include the additional depreciation which is going to come online once we operationalize the plant? Pardon me, sorry, this is the cost what we are, I told 70 crore, it will not be 70, it will be 50 crore for next year. Sorry, ma'am. Sorry, how much? How much will be the cost next year? 50 crores, fixed cost for this new plant only. Okay, so sir, 50 crores is the fixed cost for the new plant in FY25, and how much is the depreciation is over and above this, the additional 20 crore depreciation that you had mentioned in a previous question? Depreciation will be, overall depreciation will be 24 crores. Correct. So, sir, currently we are trending at about 4-5 crore depreciation. So, we are having 20 crores additional depreciation plus about 50 crores of additional fixed cost. So, about 70 crores of additional cost would be included to our cost base in FY25. Is that understanding correct? Yes. Okay. And since we are going to be doing about 150 crores at 25% gross margin, so we will be basically doing what, 37, 38, 40 odd crores of contribution. So does that mean that our PBT level margins would be going down next year compared to the current year? You are asking about only new plant or overall? Overall, right? Because if you are saying ke sir 40 crore ka contribution margin karenge, right? And uske alawa apna 70 crore ka cost additional ho jayega, to sir 30 crore additional cost is what I am calculating. Is there a mistake in my understanding? So, see, if you overall total plant means existing plant plus new plant, overall if we see, then our PBT will anyway increase what we are targeting. So it will be increased by around 20 crore from FY24 onwards. Sorry, sir, I did not get you. So, abhi se apna PBT trailing 12 months is 60 crores. So, aap bol rahe hain FY25, broadly, how much do you think would be your PBT in a rough range? It will be around 60 to 65 crores. In FY25? Second plant is operational. That we are projecting. Sorry, sir. No, sir. Sorry, I missed your reply. So, you are saying in FY25, assuming all the factors that you just outlined, what is your broad projection for PBT in FY25? That means it is 60 to 65 crore will be my broad PBT projections. Okay. Understood, sir. Okay, that's all from my side. Thank you, sir. Thank you. Next question is from the line of Marshall, an individual investor. Please go ahead. Yeah, my question is regarding this turnover, or you can say projection for this current year. So you mentioned that certain states we have launched recently. So can you please advise that which state currently we are not present? For example, especially in the northern, eastern, and the western South India, and what's the plan to cover those states? Mainly South India is we are absent, and next year we have planned. No, you mean next year you plan to loan South India or which part? South India.
South India. So currently we are not available in South India. Yeah. So since our current plant utilizes only 45 to 50%, so why don't we just launch it immediately? For example, why are we waiting for the next 6 months or 1 year? Because the South India में अगर हमें operate चालू करना है तो ऐसे easy task नहीं है कि भाई आज decide किया कल चालू कर देंगे. उसमें हमें अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया है कि भाई एम्प्लॉयज को ढूंढना है, पहले मैन पावर सेट करना, फिर नेटवर्किंग सेट करना. तो ये अभी से स्टार्ट किया, तभी नेक्स्ट ईयर जाके हम उसको बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं. वेरी गुड, वेरी गुड. और अगर सब जगह पे स्टार्ट किया तो कई प्रॉब्लम होने का चांसेस रहता है. तो हमने पहले वेस्ट जोन सेट किया, फिर ईस्ट किया, फिर नॉर्थ किया, अब साउथ में प्लान कर. तो अभी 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 नॉर्थ इंडिया में पूरा स्टेट कवर है, वहाँ पर कंट्रीब्यूशन वहाँ पर हमको परसेंटेज ऑफ सेल्स कितना मिल रहा है और उसको बढ़ाने के लिए क्या कर रहे हैं? मतलब क्योंकि जैसे बोल रहे हैं कि आप बताएं कि इस साल 20% ग्रोथ कर रहे हैं, 20% ग्रोथ करेंगे मतलब या ईयर ऑन ईयर, तो उसको और बढ़ाने के लिए, क्योंकि मतलब एचबीएससी नाउ सेकंड क्वार्टर इज द बेस्ट वन, तो उसको और कहाँ से बढ़ाएं? तो और ऐसे बैठ सकता है कि जो अपने जो केवल नॉर्थ इंडिया विच इज प्रीडोमिनेंट एग्रीकल्चर स्टेट, वहाँ पर जो हमने कितना हमको परसेंटेज सेल मिल रहा है उसको कैसे बढ़ाएं, वहाँ पर उसके लिए क्या स्ट्रेटेजी कर रहे हैं, उसके लिए क्या स्टेप ले रहे हैं? हमने ग्रोथ स्टोरी हमारी ऐसा है कि ये एक डायरेक्शन से नहीं है. जैसे B2B B2C दोनों में हमारा नंबर ऑफ कस्टमर बढ़ाते हैं, एरियाज नया नया डेवलप करते हैं और नया नया प्रोडक्ट एड करते रहते हैं. जैसे कोई नया स्टेट किया तो कहीं उस स्टेट में कोई एक पर्टिकुलर मॉलिक्यूल्स का ज्यादा वेटेज रहता है, तो वो मॉलिक्यूल्स हमारे पास होना चाहिए. तो उसी बेस पे हम डिसीजन लेते हैं कि भाई ये तीनों एस्पेक्ट कैसे फुलफिल होता है. बराबर, जैसे नया नया एरिया डेवलप करते जाएंगे तो नया कस्टमर नेचुरली बढ़ेगा और वहाँ का जो रिक्वायरमेंट प्रोडक्ट है वो भी हमें कभी मैनेज करना पड़ता है. तो इस वे में थ्री वे एंगल रहता है, कोई नया प्रोडक्ट, नया कस्टमर एंड नया एरियाज, तो वो बढ़ते जाएंगे. और नया जो सपोज नॉर्थ इंडिया है, हमने लास्ट ईयर चालू किया तो इस साल हमें थोड़ा ग्रिप आएगा और नेक्स्ट ईयर हमें अच्छे वे में जा सकते हैं. तो 3 ईयर लगता है पूरा एस्टेब्लिशमेंट होने में एक स्टेट. वो सही बात. तो अभी हमने H1 में कौन कौन से स्टेट लॉन्च किए थे, मतलब H1 में, और उससे क्या सेल मिला आपको? इस साल कोई नया स्टेट नहीं किया, जो लास्ट ईयर का स्टेट है उसको ही हम एस्टेब्लिश कर रहे हैं. तो मतलब साउथ इंडिया और महाराष्ट्र किया था तो उसको अभी हम एस्टेब्लिशमेंट कर रहे हैं, और साउथ इंडिया की हम अभी प्रिपेरेशन कर रहे हैं. अभी हरियाणा, पंजाब, यूपी सब फुली कवर है, वहाँ सब हमने लास्ट टेस्ट चालू कर दिया बिजनेस. चालू कर, नहीं मतलब ये तीनों शेफ ऑलरेडी कवर है, हरियाणा, पंजाब, यूपी. हाँ, अच्छा ठीक है. मेरा सेकंड क्वेश्चन था जो वी हैव लॉन्च सर्टेन प्रोडक्ट्स लाइक ड्यूरिंग Q2, सो कमिंग क्वार्टर में हम लोग क्या प्रोडक्ट लॉन्च करने जा रहे हैं? मतलब कमिंग क्वार्टर में हमारे पास कोई प्रोडक्ट है अभी तो नहीं है, हमने कर दिया ऑलरेडी. अभी जो हम लोगों ने CTPR प्लस थायो किया है वो अभी अवेबिलिटी चालू हो जाएगा, तो ये एक मेजर प्रोडक्ट का प्लान है. अच्छा अच्छा, दिस लाइक जस्ट वन क्वेश्चन, जो हम लोग Q3 में जैसे अभी किससे हमारे Q3 में परफॉर्मेंस कैसे चल रहा है, और Q3 में हम कंपेयर टू Q2 ऑफ दिस ईयर ग्रोथ देख रहे हैं कि ग्रोथ हम कॉरेस्पॉन्डिंग क्वार्टर ऑफ प्रीवियस ईयर ग्रोथ देख रहे हैं? देखिए ईयर ऑन ईयर जो है वो ग्रोथ देख रहे हैं. जैसे सर ने आगे के क्वेश्चन में बताया था कि खरीफ से 40% टोटल सीजन का अगर देखे टोटल ईयर का, तो 60% ऑलमोस्ट खरीफ में बिजनेस होता है, 40% जो है रबी में होता है. तो ईयर ऑन ईयर ऑब्वियसली ग्रोथ दिखेगा, पर क्वार्टर टू क्वार्टर हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे. ठीक. अच्छा, और कैपेक्स में जो अपना मतलब जो भी बढ़ा है तो उसको फर्दर बढ़ रहा है, तो उस पर कुछ कोई इटरनल स्कोप टू ऑप्टिमाइज द कॉस्ट? फिर से रिपीट कीजिए आपका क्वेश्चन प्लीज. जो हमारे जो भी जो नया प्लांट जो लगा रहे हैं उसमें 200 इनकर हो गया है, कुछ लोड लगना बाकी है, तो इधर एन स्कोप टू ऑप्टिमाइज द कॉस्ट? कैन यू रिपीट एक्चुअली? हिंदी में बोलता हूँ, मैं बोल रहा हूँ कि जो अभी द लाइन फॉर द मैनेजमेंट ड्रॉप्ड, प्लीज टेक ओके ओके ओके.